बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं नौशीन और आप देख रहे हैं भाभीज़ किचन। तो आपको लग रहा होगा मेरी आवाज़ अभी भी बहुत ख़राब है और इसलिए मैं 2 दिन से वीडियो भी नहीं डाल सकी। और आज मैं बना रही हूँ अपने लिए कहवा। तो मैंने सोचा आपके साथ रेसिपी शेयर की जाए। बहुत मज़े का होता है, टेस्ट में भी बहुत अच्छा होता है और बनाने में बिल्कुल आसान है। और आपका जो गला ख़राब है, फ्लू हुआ है और गले में जो दर्द है, आवाज़ बैठी हुई है, इसके लिए ये बहुत अच्छा है। और सर्दियाँ भी स्टार्ट हो गई, मौसम काफ़ी चेंज हो गया है। तो मेरे सामने जो 2 चीज़ें आप देख रहे हैं, इनकी जो तासीर है बहुत गर्म होती है। जो लौंग है इसकी तासीर वैसे भी बहुत गर्म होती है, इसलिए मैं 1 कप बना रही हूँ तो 1 कप की क्वांटिटी आपको बता रही हूँ। अगर आप 3 से 4 कप या 2 कप बना रहे हैं तो आप इसकी क्वांटिटी इसके हिसाब से थोड़ी ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये मेरे पास है दालचीनी, और दालचीनी के 2 लौंग है मेरे पास। और इसका जो फ़ायदे ना बहुत ज़्यादा हैं। आप सर्दियों में लाजमी ये कहवा अपने बच्चों को भी दें। आप ये पी कर सोया करें ताकि आपका गला वगैरह सब फ्रेश रहे। और 2 दिन से जो मेरी वीडियो नहीं आई वो मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, बुखार की वजह से भी, और गला भी बहुत ख़राब था। आवाज़ अभी भी आपको काफ़ी चेंज लग रही होगी और अजीब सी फटे हुए डोर की तरह से आवाज़ आ रही है मेरी। तो ये मैंने 1 कप से ज़्यादा पानी लिया था और 1.5 कप के करीब पानी लिया था मैंने ये। तो इसको मैंने रख दिया गरम पे रख दिया था। और साथ ही मैंने 1 चम्मच इसमें चीनी डाल दी थी। आप चीनी की जगह आप शहद भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा है। और जो पानी में बॉयल आ गया था इसमें मैंने 2 पिंच के करीब इसमें डाल दी थी पत्ती आपको सिर्फ इतनी सी ही डालनी है, क्योंकि जब बाकी चीज़ें जब मैं इसमें ऐड करूँगी तो उसका कलर जो आएगा बहुत प्यारा आएगा और आपको कड़वा भी नहीं लगेगा और बहुत अच्छा टेस्टी लगेगा। इसका फ्लेवर जो आएगा ना बहुत मज़े का आएगा। अच्छा, ये देखिए, इसको इतना पकाना है कि ये 1.5 कप के बजाय 1 कप रह जाए। उसके बाद मैंने इसमें डाल दी थी 2 टुकड़े अदरक के डाल दिए थे मैंने इसमें। अदरक के तो बेतहाशा फ़ायदे हैं, आपको पता ही होगा। आपका पेट भी साफ़ करती है, आपका गला भी साफ़ करती है। और सर्दियों में लाजमी इसका यूज़ किया करें, बच्चों को भी यूज़ करवाया करें, आप भी यूज़ किया करें। और ये देखें, इसको मैंने इतना पकाया था कि ये 1.5 कप से 1 कप रह गया था। और ये मैंने इसको स्ट्रेनर की मदद से छान लिया था और ये मज़ेदार सा कहवा बिल्कुल तैयार है। इसमें कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता, आपके 2 से 3 मिनट लगते हैं। और ये देखें, बहुत ज़्यादा भाप की वजह से मेरे मोबाइल में जो है ब्लर हो रहा था कैमरा बार बार, तो मैंने फूंक मारी। इसको आपको शक्ल दिखाने की कोशिश की। खुश शक्ल हो खुश जाएगा, कहवा बिल्कुल तैयार है। बहुत मज़े का लगता है, बहुत आसान तरकीब है इसकी, ज़्यादा अपना टाइम भी नहीं लगता और ये फ़ौरन से तैयार हो जाता है। और बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है आपके गले के लिए, हर चीज़ के लिए। तो भाई अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।